हमारे घर की शक्ति हैं। तुम ही हमारे लड़के को बिगाड़ रहे हो, डेली कुछ ना कुछ बताते रहते हो ऑफिस जाने के बाद। अभी रुको, तुम्हें काट के तल के कढ़ाई में डाल के खा लेते हैं, तभी तुम सही रहोगे। तुम्हारे वजह से हमारा बेटा हमारे हाथ से निकलता जा रहा है। क्या बता रहे थे तुम कल? हैं, सुने थे हम तुम्हारा। अभी रुको, बताते हैं तुमको। ला रे चाकू, ला तेल ला, दो अभी डालते इसको कढ़ाई में। अरे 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 मम्मी जी काहे इतना भड़क रही हैं? हम तो मजाक किए थे, हमें क्या लगा था वो सीरियस हो जाएंगे गुड्डू भैया। क्या बताएं यार, हम तो उनसे मजाक किए थे। मत मत हमको मत डालिए तेल में, मत डालिए प्लीज प्लीज मम्मी जी। बस हवा निकल